भाई कह रहे हैं कि मैंने अपनी सैलरी कम बताई है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इस फील्ड में कंपटीशन बने। तो भाई बिल्कुल ऐसा नहीं है, जो मेरी सैलरी है मैंने आपको वही बताई है, क्योंकि अगर अल्लाह पाक मुझे दे रहा है तो मेरे नसीब का दे रहा है, अल्लाह पाक आपको देगा तो आपके नसीब का देगा, किसी के नसीब का छीन कर नहीं देगा। और क्या पता आपको इस वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है, क्योंकि कैप्टन और चीफ ऑफिसर की सैलरी तो 20-20, 25-25 लाख भी होती है। लेकिन मैं अभी उस रैंक पे पहुंचा नहीं हूँ। इंशाल्लाह जब उस रैंक पे पहुंचूंगा तो अल्लाह पाक मुझे भी देगा। लेकिन मैं पहले भी काफ़ी बार बता चुका हूँ, फिर बता रहा हूँ भाई, मर्चेंट नेवी सिर्फ सैलरी देकर मत ज्वाइन करना। जिन रैंक की आप बात कर रहे हो, वो कितनी स्ट्रगल के बाद उस मुकाम तक पहुंचे हैं, वो भी देखो भाई, कितनी मेहनत की है उन्होंने उस मुकाम तक पहुंचने के लिए। इंसान की एक फितरत है ना कि इंसान देखता है सिर्फ दूसरा इंसान कितना कमा रहा है, ये नहीं देखता कि उसके पीछे उसकी कितनी मेहनत है। ये सब बातें बताने का मकसद आपको ये है कि मैं आपको किसी अंधेरे में नहीं रखना चाहता, जो हकीकत है मैं वो बता रहा हूँ आपको।